अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, सबसे पहले आप बाइक की आवाज़ सुने। आवाज़ सुनी आपने, देख सकते हैं बाइक जो है ये बाइक 2023 मॉडल है और इसके इंजन से कितनी खतरनाक आवाज़ आ रही। तो दोस्तों बिल्कुल फ्री में मैं आपको आवाज़ ख़त्म करने का तरीका बताऊंगा और आपको इसके लिए दोस्तों दो चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी। आप घर में खुद भी ये काम कर सकते हैं। एक हमें ये 12 नंबर के जो पाने की ज़रूरत पड़ेगी और एक वाले पेचकस की ज़रूरत पड़ेगी। सबसे पहले दोस्तों हम ये वाला बोर्ड खोलेंगे। ये 12 नंबर का हेड सिलेंडर का बोर्ड लगा होता है, ये हमने खोल लेना। ये आप दोस्तों घर में खुद भी कर सकते हैं, कोई इतना मुश्किल काम नहीं। दोस्तों मैं आपके लिए इस तरह की वीडियो बनाते रहता हूँ। अगर मेरी आईडी पे पहली बार आए तो आईडी को ज़रूर फॉलो कर लें। बोर्ड हमने जो है बाहर निकाल लेना और इस पेचकस की मदद से जो है हम ये वाली पिन जो है इसका रुख चेंज करेंगे। तो इसको जो है हमने यूँ पेचकस की मदद से जो है एक रुख हमने इसका घुमाना, ये देख सकते हैं आप, और फिर से हमने वापसी ये बोर्ड लगा देना, ये वाला जैसे हमने खोला था। तो दोस्तों अब इंसाफ आपने करना है, कमेंट्स में आपने बताना कि आया कि हमारी बाइक का जो साउंड था पहले भी आपने सुना है, अच्छा हुआ कि नहीं। बगैर खोले दोस्तों मैंने आपको बताया कि किस तरह आप अपनी बाइक के इंजन के घर में खुद साउंड को सेट कर सकते हैं। अगर इस तरह की इन्फॉर्मेटिव वीडियो देखनी तो मेरी आईडी को ज़रूर फॉलो करें और मेरी वीडियो को लाइक भी करें। शुक्रिया।